नरेश जी आपके लिए बहुत ही प्यारा शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। जिंदगी से क्या रूठ गए हो तुम, कि जिंदगी से क्यों रूठ गए हो तुम, इतने मायूस क्यों हो गए हो तुम, जरूर तुम्हारा भी किसी ने दिल तोड़ा होगा। नरेश जी कि जरूर तुम्हारा भी किसी ने दिल तोड़ा है, जो इतना गमगीन हो गए हो तुम, जो इतना उदास हो गए हो तुम। नरेश जी ऐसी क्या बात हो गई आपसे?